ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਦੇਸ਼ ਪਰਦੇਸ ਲਾਈਵ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ। ਮੈਂ ਕਵਿਤਾ ਸਿੰਘ ਹਾਜ਼ਰ ਅਤੇ ਨਾਲੇ ਸਾਡੇ ਅੱਜ ਦੇ ਸਟੱਡੀ ਵੀਜ਼ਾ ਐਕਸਪਰਟ ਜੀ ਮੈਡਮ ਸ਼ਿਵਾਨੀ, ਕੈਨੇਡਾ ਕੋਰਸ ਗ੍ਰੈਜੂਏਟ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੈਕਰੋ ਗਲੋਬਲ ਤੋਂ। ਹੈਲੋ ਮੈਮ, ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਦਿਸ ਸ਼ੋ। ਹੈਲੋ ਕਵਿਤਾ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਫੋਰ ਇਨਵਾਈਟਿੰਗ ਅਸ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮੱਚ। ਸੋ ਅੱਜ ਮੈਡਮ ਸ਼ਿਵਾਨੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨੇ ਜੀ, ਐਂਡ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੌਕਾ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਡਾਇਰੈਕਟ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਲਾਈਵ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ। ਨੰਬਰ ਤੁਹਾਡੇ ਟੀਵੀ ਸਕਰੀਨ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ ਦੇ ਉੱਪਰ ਵੀ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ। ਸੋ ਫਿਲਹਾਲ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਦਰਸ਼ਕ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨਗੇ ਜੀ, ਸੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕਾਲ ਬੈਕ ਵੀ ਆ ਜਾਏਗੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੈਲ ਟ੍ਰੇਨ ਸਟਾਫ ਦੇ ਵੱਲੋਂ। ਮੋਹਾਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਆਫਿਸ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਖੰਨਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਫਿਸ ਹੈ। ਐਂਡ ਕੈਨੇਡਾ ਨੂੰ ਜੀ ਕਾਫੀ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਡੀਲ ਕਰਦੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਬਾਰੇ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਤੱਕ, ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਂਦੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਚਾਹੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਕੋਈ ਵੀ ਕੈਟੇਗਰੀ ਕਿਉਂ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਬਟ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜੀ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਜਿੱਥੇ ਸਾਡੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ, ਉੱਥੇ ਟਰਾਈ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਾਂਗੇ ਜੀ, ਅਗਰ ਸਮਾਂ ਬਚਿਆ। ਅਸੀਂ ਰਿਫਿਊਜ਼ਲ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕ ਨੇ, ਓਪਨ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਐਂਡ ਵਿਜ਼ਟਰ ਐਂਡ ਸੁਪਰ ਵੀਜ਼ਾ ਦੀ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਜ਼ਰੂਰ ਕੀਤੀ ਜਾਏਗੀ। ਬਟ ਫਿਲਹਾਲ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਜੀ ਅਸੀਂ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਤੋਂ ਹੀ ਕਰਾਂਗੇ, ਸਾਡੇ ਐਡਮਿਸ਼ਨਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਫਿਲਹਾਲ ਓਪਰਚੁਨਿਟੀਜ਼ ਲੱਗ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਮੇ ਦੇ ਵਾਸਤੇ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਸਪਟੈਂਬਰ ਹੀ ਹੁਣ ਰੈਕਮੈਂਡ ਕਰੋਗੇ? ਨਹੀਂ ਕਵਿਤਾ, ਅਭੀ ਵੀ ਮੈਂ ਇਨਟੈਕ ਮੇ ਅਵੇਲੇਬਿਲਿਟੀ ਹੈ ਜੀ, ਔਰ ਨੋ ਡਾਊਟ ਸਪਟੈਂਬਰ ਫੁੱਲ ਸਵਿੰਗ ਓਪਨ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ, ਫੁੱਲ ਓਪਨ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ। ਡੇ ਬਾਏ ਡੇ ਹਮ ਲੋਕ ਅਲਰਟਸ ਰਿਸੀਵ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਡਿਫਰੈਂਟ ਕਾਲਜਸ ਕੇ, ਡਿਫਰੈਂਟ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਜ਼ ਕੇ, ਡਿਫਰੈਂਟ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸਿਸ ਮੇ। ਲੇਕਿਨ ਐਡੀਸ਼ਨਲੀ ਮੈਂ 2023 ਮੇ ਵੀ ਕੁਛ ਇੱਕ ਆਪਸ਼ਨਸ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈ। ਅਗਰ ਸਟੂਡੈਂਟ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕੋ ਫਲੈਕਸੀਬਲ ਰੱਖਤਾ ਹੈ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਾ ਰਿਜਿਡ ਨਹੀਂ ਰਹਿਤਾ ਆਪਣੀ ਚੋਇਸ ਕੇ ਸਾਥ, ਤੋ ਆਪ ਮਈ 2023 ਮੇ ਵੀ ਅਕੋਮੋਡੇਟ ਹੋ ਸਕਤੇ ਹੈ। ਔਰ ਐਸੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਜੋ ਬਹੁਤ ਪਰਟੀਕੁਲਰ ਹੈ ਏਰੀਆ ਵਾਈਜ਼, ਕਾਲਜ ਵਾਈਜ਼, ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ ਵਾਈਜ਼, ਤੋ ਐਸੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਕੋ ਇਮੀਡੀਏਟਲੀ ਸਪਟੈਂਬਰ 2023 ਕੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨਸ ਕੇ ਲੀਏ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਏ। ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਕੋ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਬਤਾਤੀ ਹੂੰ, ਪੋਸਟ ਕੋਵਿਡ ਜੋ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਹੈ ਸਟੂਡੈਂਟ ਵੀਜ਼ਾ ਕੈਟੇਗਰੀ ਕੀ, ਵੋ ਥੋੜ੍ਹੀ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੈ। ਮਲਟੀਪਲ ਇਨਟੇਕਸ ਪੇ ਸਾਈਮਲਟੇਨੀਅਸਲੀ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਕੀਆ ਜਾ ਰਹਾ ਹੈ। ਸੋ ਹਮ ਦੇਖੇਂਗੇ ਕਿ ਆਜ ਕੀ ਡੇਟ ਮੇ ਮਈ 2023 ਕੇ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨਸ ਵੀ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਹੋ ਰਹੇ ਹੈ, ਸਪਟੈਂਬਰ 2023 ਕੇ ਵੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨਸ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਹੋ ਰਹੇ ਹੈ ਜੀ, ਆਜ ਕੀ ਡੇਟ ਮੇ ਜਨਵਰੀ 2023 ਕੇ ਰਿਜ਼ਲਟਸ ਵੀ ਆ ਰਹੇ ਹੈਂ, ਮਈ 2023 ਕੇ ਰਿਜ਼ਲਟਸ ਵੀ ਆ ਰਹੇ ਹੈਂ। ਸੋ ਇਮੀਡੀਏਟਲੀ ਸੇਮ ਟਾਈਮ ਪੇ ਆਪ ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਮਲਟੀਪਲ ਇਨਟੇਕਸ ਕੇ ਲੀਏ ਆਪਣਾ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਪਲਾਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈ, ਇਨੀਸ਼ੀਏਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਕੇ ਸਾਥ ਡੇਲੀ ਬੇਸਿਸ ਪੇ ਹਮ ਲੋਗ ਮਿਲਤੇ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹੇ ਯੇ ਡਾਊਟ ਹੈ ਕਿ ਸਪਟੈਂਬਰ 2023 ਕੇ ਲੀਏ ਅਭੀ ਤੱਕ ਬਹੁਤ ਟਾਈਮ ਮਾਰਜਿਨ ਹੈ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਰੁਕਾ ਜਾ ਸਕਤਾ ਹੈ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਰੁਕ ਕੇ ਹਮ ਲੋਗ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਡਾਲ ਸਕਤੇ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਵੀ ਆਲ ਨੀਡ ਟੂ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ, ਬਹੁਤ ਰਸ਼ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਹੈ, ਐਸੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਜਿਨਕੋ ਜਨਵਰੀ ਮੇ ਸੀਟਸ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀਆਂ, ਉਨ ਲੋਗੋਂ ਕੋ ਡੈਫਰ ਕੇ ਪ੍ਰੋਸੀਜਰਸ ਥੇ, ਮਈ ਮੇ ਸੀਟਸ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ, ਅਲਟੀਮੇਟਲੀ ਸਪਟੈਂਬਰ ਕੇ ਲੀਏ ਵੋ ਲੋਗ ਟਾਰਗੇਟ ਕਰੇਂਗੇ, ਯਾ ਜੋ ਰਿਫਿਊਜ਼ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਹੈ ਜਿਨਕੋ ਮਈ ਮੇ ਸੀਟਸ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇ, ਉਨਕੋ ਵੀ ਸਪਟੈਂਬਰ ਟਾਰਗੇਟ ਕਰਨਾ। ਸੋ ਅਲਟੀਮੇਟਲੀ ਇਹ ਜੋ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਹੈ ਵੋ ਫਸਟ ਕਮ ਫਸਟ ਸਰਵ ਜੈਸਾ ਇੱਕ ਸਿਨੈਰੀਓ ਹੈ। ਸੋ ਜਿਤਨਾ ਜਲਦੀ ਹੋ ਸਕਤਾ ਹੈ ਰੈਲੀਵੈਂਟ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਕੇ ਲੀਏ, ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਕਾਲਜਸ ਕੇ ਲੀਏ ਸੀਟ ਆਪਣਾ ਬੁੱਕ ਕੀਜੀਏ। ਡੇਲੀ ਬੇਸਿਸ ਪੇ ਡਿਫਰੈਂਟ ਕਾਲਜਸ ਕੇ ਅਲਰਟਸ ਆਤੇ ਹੈ, ਹਮ ਲੋਗ ਇੱਕ ਰੈਗੂਲੇਟਡ ਲਾਈਸੈਂਸਡ ਕੰਸਲਟੈਂਟ ਹੈ, ਡਾਇਰੈਕਟ ਪੋਰਟਲਸ ਕਾਲਜਸ ਕੀ ਤਰਫ ਸੇ ਇਸ਼ੂ ਕੀਏ ਗਏ ਹੈ। ਵੀ ਹੈਵ ਮਿਨਟ ਟੂ ਮਿਨਟ ਅਪਡੇਟ ਆਫ ਦ ਯੂ ਨੋ ਕੋਰਸਿਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਵਿਚ ਆਰ ਓਪਨ ਇਨ ਡਿਫਰੈਂਟ ਕਾਲਜਸ। ਸੋ ਟੂ ਹੈਵ ਦੀਸ ਕਾਇੰਡ ਆਫ ਅਥੈਂਟਿਕ ਸਰਵਿਸਿਸ, ਆਪ ਹਮ ਲੋਗੋਂ ਕੋ ਹਮਾਰੇ ਮੋਹਾਲੀ ਖੰਨਾ ਆਫਿਸ ਮੇ ਆ ਕੇ ਮਿਲੀਏ, ਤਾਂ ਕਿ ਆਪਣਾ ਆਫਰ ਲੈਟਰ ਸਹੀ ਤਰੀਕੇ ਸੇ ਆਪ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਕਰੇਂ ਰੈਲੀਵੈਂਟ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਔਰ ਇਨਟੇਕ ਕੇ ਲੀਏ, ਔਰ ਸਕਸੈਸਫੁਲ ਵੀਜ਼ਾ ਰਿਜ਼ਲਟਸ ਲੈ ਸਕੇ ਜੀ। ਸੋ ਫਿਲਹਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਮੌਕਾ ਮੇ ਐਂਡ ਸਪਟੈਂਬਰ ਵੀ, ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਮ ਨੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ, ਸੋ ਡੋਂਟ ਥਿੰਕ ਕਿ ਹਾਂਜੀ ਸਮਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ, ਸਮਾਂ ਬਹੁਤ ਥੋੜ੍ਹਾ ਹੈਗਾ ਇਹ ਸੋਚ ਕੇ ਅਪਲਾਈ ਕਰਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਆ ਸਾਡੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੂੰ। ਸੋ ਐਡਮਿਸ਼ਨਸ ਦੀ ਗੱਲ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਅੱਛਾ ਡਿਗਰੀ ਐਂਡ ਡਿਪਲੋਮਾ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਫਰਕ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇੱਥੇ, ਮੀਨਸ ਡਿਪਲੋਮਾ ਕਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਜੈਸਟ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਜਾਂ ਡਿਗਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਜਿਹੜੇ ਇੰਟਰਸਟਡ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਐਂਡ ਫਰਕ ਲਾਈਕ ਕਿੰਨੇ ਟਾਈਮ ਦੀ ਡਿਗਰੀ ਰਹੇਗੀ, ਐਂਡ ਡਿਪਲੋਮਾ ਤਾਂ ਆਈ ਥਿੰਕ ਜਿੱਦਾਂ ਸਾਲ ਇਹ ਕਿੰਨਾ ਵਾਸਤੇ, ਐਂਡ 2 ਸਾਲ ਦਾ ਮੋਸਟਲੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਰੈਕਮੈਂਡ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ? ਦੇਖੀ ਕਵਿਤਾ, ਕਹੀਂ ਨਾ ਕਹੀਂ ਸਟੂਡੈਂਟ ਜਬ ਕੈਨੇਡਾ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਪਲਾਨ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਤੋ ਵੋ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਕਾ ਸਟੇਟਸ ਨਹੀਂ ਦੇਖਤਾ, ਵੋ ਸਿਰਫ ਇਹ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਟਾਰਗੇਟ ਕਰਤੇ ਹੈਂ ਕਿ 2 ਸਾਲ ਕੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕੀ ਜਾਏ, ਅੱਛਾ, ਤੇ 3 ਸਾਲ ਦਾ ਵਰਕ, 3 ਸਾਲ ਕਾ ਪੋਸਟ ਸਟੱਡੀ ਵਰਕ ਪਰਮਿਟ ਕੀਆ ਜਾਏ। ਸੋ ਮੈਕਸਿਮਮ ਲੈਵਲ ਪੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਕਾ ਯਹੀ ਟਾਰਗੇਟ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਕੋ ਯੇ ਕਹਿਤੀ ਹੂੰ ਕਿ ਅਗਰ ਆਪ ਕੈਪੇਬਲ ਹੋ, ਆਪਕੀ ਪੋਕੇਟ ਅਗਰ ਆਪਕੋ ਯੂ ਨੋ ਕਵਰ ਅਪ ਕਰ ਸਕਤੇ ਹੋ, ਤੋ ਆਪ ਡਿਗਰੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਕੇ ਲੀਏ ਟਾਰਗੇਟ ਕੀਜੀਏ। ਡਿਗਰੀ ਜਬ ਆਪ ਕੈਨੇਡਾ ਮੇ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਆਪਕਾ ਫਿਊਚਰ ਪ੍ਰੋਸਪੈਕਟ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਬ੍ਰਾਈਟ ਹੋ ਸਕਤਾ ਹੈ। ਸਬਸੇ ਪਹਿਲੇ ਤੋ ਆਪ PR ਕੇ ਲੀਏ ਜਲਦੀ ਕੁਆਲੀਫਾਈ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਬਿਕਾਜ਼ ਆਪ ਡਿਪਲੋਮਾ ਕੀ ਜਗ੍ਹਾ ਡਿਗਰੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆਪਨੇ ਕੀਆ ਹੈ, PR ਕੇ ਪੁਆਇੰਟਸ ਆਪਕੋ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਿਲੇਂਗੇ। ਓਕੇ, ਇਸਕੇ ਇਲਾਵਾ ਜੋ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਡਿਗਰੀ ਕਰਕੇ ਨਿਕਲਤੇ ਹੈ ਮਾਰਕੀਟ ਮੇ, ਉਨਕੇ ਲੀਏ ਜੋਬ ਪ੍ਰੋਸਪੈਕਟ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬ੍ਰਾਈਟ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਪੈਕੇਜਿਸ ਮੇ
अच्छे इंडस्ट्रीज में कंपनीज में उनके प्लेसमेंट उनको मिलते हैं. आई हैव मेनी स्टूडेंट्स जिन लोगों ने डिग्रीज किए हैं डिफरेंट कॉलेजेस यूनिवर्सिटी से और आज बहुत अच्छे पैकेजेस पे वो लोग एनरोल्ड हैं. सो मैं हमेशा स्टूडेंट्स को कहती हूँ कि आप कोशिश कीजिए डिग्री प्रोग्राम के लिए अपने आप को जो है वो टारगेट कीजिए. जो कॉलेजेस डिग्री प्रोग्राम्स ऑफर करते हैं या जो यूनिवर्सिटीज डिग्री प्रोग्राम्स ऑफर करते हैं उनके प्लेसमेंट सेल्स बहुत अच्छे हैं. ओके सो आपको मैक्सिमम लेवल पे या मेजॉरिटी ऑफ केसेस में वी हैव सीन कि आपको डिग्री करते हुए कैंपस प्लेसमेंट्स आपको मिल जाती हैं. सो इसीलिए स्टूडेंट्स को टारगेट करना चाहिए. कनाडा में जो डिग्रीज हैं वो बैचलर डिग्री का जो ड्यूरेशन है दैट इज़ 4 ईयर्स, लेकिन कुछ ऐसे यूनिवर्सिटीज़ हैं जो आपको 3 साल के भी डिग्री प्रोग्राम्स ऑफर करते हैं. इनफैक्ट फास्ट ट्रैक डिग्री प्रोग्राम्स के भी ऑप्शंस डिफरेंट कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ की तरफ से दिए जाते हैं. क्योंकि हम लोग डिग्री की बात कर रहे हैं, 3 साल की डिग्री के बारे में मैंने अनाउंस किया तो मैं स्टूडेंट्स को ज़रूर थोड़ा सा हाईलाइट कर दूँ कि बहुत ही अच्छा ऑप्शन है जिसे आप टारगेट कर सकते हैं. ऑन्टारियो में यॉर्कविल यूनिवर्सिटी को आप टारगेट कर सकते हैं. यॉर्कविल यूनिवर्सिटी आपको 3 साल के डिग्री प्रोग्राम्स ऑफर कर रही है बहुत ही इकोनॉमिक फीस रेंज के साथ. सो बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन प्रोजेक्ट मैनेजमेंट की स्पेशलाइजेशन के साथ एंड बैचलर ऑफ इंटीरियर डिजाइनिंग भी ये यूनिवर्सिटी आपको ऑफर कर रही है. कुछ एक प्रोग्राम्स मई के लिए भी ओपन है, साइमल्टेनियसली सितंबर भी ओपन हो चुका है. सिर्फ और सिर्फ $15,000 की फीस के साथ आप डिग्री में अपने आप को आगे जो है वो एनरोल कर सकते हैं. आफ्टर 12th है, दिस इज आफ्टर 12th और ये बहुत ही पॉकेट फ्रेंडली फीस है. क्योंकि आप देखेंगे कि नॉर्मली जो यूनिवर्सिटीज डिग्री ऑफर करती हैं या कॉलेजेस में जो डिग्रीज प्रोग्राम आपको ऑफर किए जाते हैं कंपैरेटिवली फीस हायर साइड होती है. सो एल्गोमा यूनिवर्सिटी में सिर्फ और सिर्फ $15,000 के साथ आपको ये बैचलर डिग्री प्रोग्राम ऑफर किया जा रहा है. सो इसे आप टारगेट कर सकते हैं. एडिशनली एल्गोमा यूनिवर्सिटी भी आप टारगेट कीजिए क्योंकि एल्गोमा यूनिवर्सिटी ने भी अपने मैक्सिमम डिग्री प्रोग्राम्स विदाउट मैथ्स आपको ऑफर करने का अनाउंसमेंट किया है और $5,000 का इनिशियल स्कॉलरशिप दे हैव ऑल्सो अनाउंस्ड. एल्गोमा यूनिवर्सिटी इज ऑल्सो वन ऑफ द यूनिवर्सिटीज जो आपको हफ्ते में 3 डेज तक का क्लास आपको लगाना है. बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो टारगेट करते हैं कि कन्वीनियंट उनको जो है वो क्लास टाइमिंग्स मिले और कन्वीनियंट उनके ट्यूशन रोस्टर्स होने चाहिए. सो इस रेंज में एल्गोमा यूनिवर्सिटी और यॉर्कविल यूनिवर्सिटीज ऐसी यूनिवर्सिटीज हैं जो आपके हिसाब से आपका आप अपना टाइम टेबल फिक्स कर सकते हो. सो एल्गोमा यूनिवर्सिटी में भी विदाउट मैथ्स इन काफ़ी सारी डिग्री प्रोग्राम्स हैं जिनमें आप अपने आप को एनरोल कर सकते हो. एडिशनली आई हैव टू टेल यू ऑल कि सितंबर इनटेक के लिए सभी कॉलेजेस ऑलमोस्ट ओपन हैं. ओके और कॉलेजेस के पास 1 साल के सर्टिफिकेट प्रोग्राम्स, 2 साल के डिप्लोमा प्रोग्राम्स के साथ साथ बहुत लंबा चौड़ा डिग्रीज का भी रेंज है. ठीक है. सो कॉलेजेस भी इस सीजन डिग्रीज को प्रमोट कर रहे हैं. सो मैं हमेशा स्टूडेंट्स को ये चीज कहना चाहती हूँ कि वेन एवर वेयर एवर इट्स पॉसिबल डिग्री के लिए प्लान कीजिए ताकि आपके जो पोस्ट स्टडी प्रोस्पेक्ट हैं वो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रह सके. अगेन टेलिंग यू ऑल आपको बहुत अच्छे पैकेजेस पे आप अपने आप को इंडल्ज कर सकते हो. एडिशनली आपके पीआर के लिए जो पॉइंट्स हैं वो बहुत अच्छे से बन जाते हैं एंड डिप्लोमा के लिए भी डेफिनेटली आप जा सकते हैं. एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम्स भी हैं जो आप 2 साल का एसोसिएट ऑफ आर्ट्स या एसोसिएट ऑफ साइंस डिफरेंट स्पेशलाइजेशन के साथ करके फ्यूचर में लेटर ऑन अपनी डिग्री 3rd और 4th ईयर लगा के कंप्लीट कर सकते हो. सो कनाडा का करिकुलम बहुत लंबा चढ़ा करिकुलम है. आप किसी भी स्ट्रीम के स्टूडेंट्स हैं, आर्ट्स, कॉमर्स, मेडिकल, नॉन मेडिकल, बहुत लंबी चौड़ी कोर्सेज की रेंज है. अभी लास्ट वीक कॉनेस्टोगा कॉलेज ओपन हुआ है किचनर ऑन्टारियो में. अनलिमिटेड प्रोग्राम्स ये कॉलेज आपके लिए ऑफर करता है और इस साल जो प्रोग्राम्स ऑफर किए जा रहे हैं उसमें बहुत सारे पोस्ट ग्रेजुएट स्पेशलाइज्ड कोर्सेज जो है वो कॉनेस्टोगा ऑफर कर रहा है. कुछ स्पेशल प्रोग्राम्स जो हैं वो इस सीजन ऑफर किए जा रहे हैं. तो मुझे लगता है कि आप चाहे बैचलर लेवल पे हैं या फिर आप ग्रेजुएट हैं, पीजी प्रोग्राम्स को टारगेट करना चाहते हैं, कॉनेस्टोगा कॉलेज आपके लिए बहुत अच्छा ऑप्शन हो सकता है. इस सीजन भी कॉनेस्टोगा जो है वो पीजी लेवल पे ड्यूल ऑफर का प्रोविजन लेके आया है. क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये एक कन्फ्यूजन रहता है कि हमें 1 साल का पीजी प्रोग्राम ना लेके 2 साल का पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स चाहिए. सो इस सीजन भी बहुत सारे यू नो रेलेवेंट कॉम्बिनेशंस कॉनेस्टोगा ने अनाउंस किए हैं जहाँ पे $100 की ट्यूशन फीस एप्लीकेशन फीस पे करके आप 2 PG प्रोग्राम्स का ऑफर लेटर इनिशियल लेवल पे ही ले सकते हो. सो इस तरीके के बहुत सारे प्रोग्राम्स जो हैं वो डिफरेंट कॉलेजेस अनाउंस कर रहे हैं स्टूडेंट्स को एकोमोडेट करने के लिए. बट द ओनली थिंग इज कि आप डिले ना करें. एज आई हैव टोल्ड यू फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व जैसा सिनेरियो है, इमीडिएटली अपने प्रोग्राम्स के लिए
अपने चॉइस के कॉलेजेस में ऑफर लेटर अप्लाई करके अपने सीट्स सिक्योर कीजिए, और आप एडवांस में जिस मोमेंट आपका ऑफर लेटर आता है इमीडिएटली फॉर्मेलिटीज कंप्लीट करके एक सही फ्लॉलेस एप्लीकेशन आप फाइल कीजिए. और एज वी वर डिस्कसिंग कि बहुत सारे स्टूडेंट्स को एसओपी के लिए इंसिस्ट किया जाता है या फंड शो करने के लिए इंसिस्ट किया जाता है, सो थोड़ा सा आरएनडी स्टूडेंट अपने आप ही करे. आपको अपनी एप्लीकेशन का जो प्रोसेस है उसके बारे में पता होना चाहिए. मैं जरूर बता दूं एसटीएस कैटेगरी में आपको फंड शो, रादर नॉन एसटीएस में भी फंड शो का कोई रिक्वायरमेंट नहीं है. आप सिर्फ सिंपली सिंपल तरीके से ये टारगेट करें कि एसटीएस प्रोफाइल के अंदर आपका एप्लीकेशन गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस के लिए रेलेवेंट कोर्सेज के लिए लगाया जाना चाहिए. सही तरीके से एप्लीकेशन आपका कंपाइल हो किसी स्किल्ड एजुकेटेड रेगुलेटेड कंसल्टेंट के थ्रू ताकि आप पॉजिटिव वीजा रिजल्ट ले सकें. जी अच्छा, कई हूँ जिदा कॉलेजेस या यूनिवर्सिटीज जिन्हें ब्रांचेस भी होंदिया ने किसी अलग जगह पर सिटी के या कि अलग जगह पर, उस चीज़ का फायदा होंगे कि हाँ जी साढ़े मेन कैंपस के सीट नहीं है सो तुसी कितने होर थानू सीट दे देने हैं उन्होंने किसी होर ब्रांच दे विच शिफ्ट कर देने हैं. हाँ जी कविता, ऐसे बहुत सारे कॉलेजेस हैं कैनेडा में जो अपने कुछ सेट ऑफ कोर्सेज डिफरेंट कैंपसेस में रन करते हैं, कुछ एकेडमीज में रन करते हैं. सो स्टूडेंट डेफिनेटली इस डिफरेंट कैंपसेस में टारगेट कर सकते हैं. यू नो अल्टीमेट टारगेट इज कि अगर आप एकेडमी लेवल कोर्सेज कॉलेजेस में आप जाते हैं, ठीक है, ऐसे बहुत से रिनाउंड कॉलेजेस हैं कनाडा में जो यू नो डिफरेंट लोकेशंस पे कि नहीं छोटे एकेडमीज में अपने प्रोग्राम्स रन करते हैं. द ओनली एजेंडा इज कि आप ये जरूर देखें कि उन कोर्सेज का पोस्टडी वर्क परमिट है या नहीं है. ये टारगेट करना बहुत ज़्यादा जरूरी है. लेकिन आपको ये जरूर समझना पड़ेगा कि मेन कैंपस से यू नो कोचिंग लेना और एजुकेशन लेना हैज डिफरेंट इम्पैक्ट किसी एक छोटे कॉलेज में या एकेडमी लेवल कैंपस से. आप अगर आप एजुकेशन लेते हैं सो आप वहाँ कितना सीख सकते हैं उसका प्रोस्पेक्ट लिमिटेड रहता है. सो ये चीज़ें बहुत इजी टू अंडरस्टैंड है. टारगेट कीजिए मेन कैंपसेस में अपने आप को एनरोल करवाएं और इस चीज़ का ध्यान रखें कि जिस भी कोर्स के लिए कॉलेज के लिए आप अपनी एजुकेशन प्लान कर रहे हो वो गवर्नमेंट होना चाहिए और पोस्ट स्टडी वर्क परमिट जरूर होना चाहिए ताकि आप लेटर ऑन पीआर के लिए स्ट्रगल ना करें. जी अच्छा, हूँ जिदा आई थिंक यू आर द ओनली वन जिन्होंने लास्ट टाइम मेरे ख्याल से इतने अनाउंस किया देर आर सम प्रोग्राम जिद डायरेक्ट पीआर हो जाती है वर्क परमिट आई थिंक नीड नहीं है. देखिए कविता, कनाडा लेवल पे डिफरेंट काइंड ऑफ यू नो प्रोग्राम्स आर अनाउंस्ड ऑन डेली बेसिस, बट बेसिकली कैनेडियन एक्सपीरियंस क्लास के अंडर अगर हम लोग बात करें तो उस कैटेगरी में आपको एजुकेशन के साथ साथ उस पर्टिकुलर प्रोविंस के टर्म्स एंड कंडीशंस एक्सपीरियंस लेवल पे भी कवर करने हैं. ठीक है, सो अगर आप वो टर्म्स एंड कंडीशंस फॉलो करते हैं तो डेफिनेटली पीआर के लिए क्वालिफाई करते हैं. लेकिन कैनेडियन एक्सपीरियंस क्लास के अंडर कहीं ना कहीं ये रूल एग्जिस्ट करता है सभी प्रोविंसेस में एक मिनिमम यू नो सेट ऑफ मंथ्स कह लीजिए या मिनिमम एक्सपीरियंस की रिक्वायरमेंट का. सो ये टर्म्स एंड कंडीशंस आपको फुलफिल करने पड़ते हैं फॉर श्योर. जी अच्छा, बारहवीं वाले वास्ते तो तुसी काफ़ी ऑप्शंस दसियां ने प्रोग्राम्स नू लेके, उन्होंने डिग्री डिप्लोमा जो मर्जी एसोसिएट डिग्री दे वास्ते अप्लाई करन. आफ्टर ग्रेजु माफ करना डिग्री जो इतने डिग्री होल्डर ने अगर उन्होंने अप्लाई करना फिर उन्होंने वास्ते सर मास्टर्स की ऑप्शन रही. नहीं कविता, जो ऑलरेडी इंडिया में ग्रेजुएट स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने बैचलर या मास्टर डिग्रीज कुछ भी कर रखे हैं उनके लिए भी कैनेडा में बहुत लंबा चौड़ा प्रॉस्पेक्ट है. कैनेडा आपको एक साल का पीजी प्रोग्राम, दो साल का पीजी डिप्लोमा और दो साल की मास्टर डिग्री आपको ऑफर करता है. डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ में कॉलेजेस में ये ऑप्शंस आपके लिए अवेलेबल हैं. ऑलमोस्ट सभी कॉलेजेस में ये ऑप्शन अवेलेबल है. लेकिन प्लीज़ बी इन्फॉर्म्ड कि मास्टर डिग्रीज अगर आप टारगेट करना चाहते हैं तो आप कनाडा में सिर्फ और सिर्फ यूनिवर्सिटीज़ को ही टारगेट कर सकते हैं. कॉलेज लेवल पे आप सिर्फ पोस्ट ग्रेजुएट सर्टिफिकेट एंड पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमास आप प्लान कर सकते हैं. बहुत सारी ऐसी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो आपको मास्टर डिग्रीज ऑफर करती हैं. इसी रेंज में मुझे यूनिवर्सिटी कनाडा वेस्ट का नाम जरूर लेना है. यूनिवर्सिटी कनाडा वेस्ट ब्रिटिश कोलंबिया की बहुत ही रिनाउंड एंड डेवलपिंग यूनिवर्सिटी है. दे हैव अ वेरी डिमांडिंग प्रोफेशनल प्रोग्राम विच इज नेम्ड एज MBA, मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन. 8-10 स्पेशलाइजेशंस के साथ MBA इस यूनिवर्सिटी में आपको ऑफर किया जा रहा है. दिस यूनिवर्सिटी इज ऑफरिंग यू दिस प्रोफेशनल प्रोग्राम विदाउट GMAT. सो बिना GMAT के MBA आप यूनिवर्सिटी कैनेडा वेस्ट में टारगेट कर सकते हैं. चार इनटेक्स हैं, कमिंग इनटेक इज अप्रैल. सो उसके लिए अपना ऑफर लेटर इमीडिएटली प्रोसेस कीजिए. फीस इज ऑल्सो वेरी इकोनॉमिक. काफ़ी अट्रैक्टिव स्कॉलरशिप्स जो है ये यूनिवर्सिटी आपके लिए ऑफर कर रही है. सो अपनी असेसमेंट के लिए आप हमें एक बार पर्सनली मिलिए या दिए गए नंबर पे अपने डॉक्यूमेंट्स आप शेयर कीजिए. यूनिवर्सिटी कैनेडा वेस्ट से MBA प्रोग्राम अगर आप करते हैं डेफिनेटली आपका जो प्रॉस्पेक्ट है बहुत अच्छा है.
एंड एडिशनली डिफरेंट यूनिवर्सिटीज में काफ़ी सारे स्पेशलाइज्ड मास्टर डिग्री प्रोग्राम्स हैं, कॉलेज लेवल पे पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज आपके लिए हैं, तो आप प्लीज़ टाइमली अपने ऑफर लेटर के लिए अप्रोच कीजिए। जी सो अच्छा, इन बिटवीन जिदा स्टूडेंट्स ने अप्लाई करना हाले समा पिया है, कोई खास तुसी उन्होंने सुजेस्ट कर दो भी तुसी ए प्रोग्राम कर लो या कोई स्पेशल लैंग्वेज जड़ी हैगी इत्थे सीख लो क्योंकि उत्थे थानूं काम आ सकदा कुछ इदा दा प्रोग्राम? हाँ जी कविता, डेफिनेटली फर्स्ट ऑफ ऑल मैं स्टूडेंट्स जो यहाँ पे फ्री बैठे हैं और अपने वीजाज के रिजल्ट की वेट कर रहे हैं उन लोगों को हमेशा मैं कहती हूँ कि आप कुछ शॉर्ट टर्म क्रैश कोर्सेज के लिए जरूर अपने आप को आप उस एक्टिविटी में अपने आप को बिजी करें, लेकिन हमेशा आई इंसिस्ट और आई ओपिनियन कि आप फ्रेंच लैंग्वेज प्लान कर सकते हैं। फ्री बैठने से अच्छा है कि आप फ्रेंच कोर्सेज करें। A1, A2 बहुत ही बेसिक कोर्सेज हैं जो आप 2-3 महीने में कवर अप कर सकते हैं। वी ऑल नो कनाडा ड्यूल लैंग्वेज को सपोर्ट करता है, सो ये जो फ्रेंच का सर्टिफिकेट आपकी वीजा एप्लीकेशन में अगर ऐड होता है तो ये बहुत पॉजिटिव इंपैक्ट देगा। लेटर ऑन कनाडा पहुंच के भी आपके जो जॉब प्रॉस्पेक्ट हैं हर तरीके से आपको बहुत हेल्पिंग होगा। सो फ्रेंच में अपने आप को आप जरूर बिजी कर सकते हैं। एंड इसके अलावा आपको हर तरीके से कोशिश करनी चाहिए कि आप जो नियरेस्ट पॉसिबल इनटेक है उसके लिए ऑफर लेटर लें। आप सितंबर, अगर मई का अकोमोडेट हो सकते हैं तो मई का आपको कोशिश करना चाहिए। जरूरी नहीं है कि आप सितंबर के लिए जाएं, बिकॉज जितना अर्ली आप इनटेक लेंगे उतना ही जल्दी आप जो है वो वीज़ा लेके कनाडा पहुंच सकते हैं, गैप अवॉइड कर सकते हैं और एक इनटेक जो है एक सेमेस्टर जो है वो इन एडवांस आप कवर अप कर सकते हैं। जी सो इट डिपेंड करेगा हुण थोड़ी प्रोफाइल की है, अगर जो थोड़ी प्रीवियस स्टडी है जी उहदे नाल रेलेवेंट थानू प्रोग्राम मिलता होएगा तो आई एम श्योर कि फिर तो मई दे विच भी स्टूडेंट्स नूं एडमिशन मिल सकती है। एंड जो भी कॉलेजेस चाहिदा होएगा सो उह थानू ऑप्शनस दस दित्तियां जांदियां ने भी इस कॉलेज दे विच इह प्रोग्राम अवेलेबल है, अकॉर्डिंग फिर तुसीं डिसाइड करना हुंदा। बट फिलहाल जी सितंबर दियां एडमिशनस भी चल रहियां ने, स्टूडेंट्स जरूर एक बार कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सो रिफ्यूजल वाले स्टूडेंट्स की हुण गल कर लैंदे जी, जिन्हां स्टूडेंट्स के वीज़ा नहीं आते, एक बारी नहीं आया, दो बारी नहीं आया या तीसरी बारी भी रिकमेंड कर दे भी आ जाते हैं वीज़ा, या सिर्फ कि हाँ जी अगर एक बारी रिफ्यूज़ है तो ही तुसी अटैम्प्ट करो? देखिए अदरवाइज कविता, वी एट माइक्रो ग्लोबल हम लोगों के पास ऐसे काफ़ी सारे केसेज हैं हमारी सक्सेस लिस्ट में जहाँ पे बच्चों के मल्टीपल अटैम्प्ट के बाद भी वीज़ाज आए हैं। द क्लॉज इज़ कि आपकी एप्लीकेशन सही तरीके से अगर लॉन्च की जाती है तो रिफ्यूज़ल के बाद भी आप अपना वीज़ा जो है ले सकते हैं। बहुत सारे ऐसे बच्चे हम डेली बेसिस पे मिलते हैं जहाँ पे अच्छे प्रोफाइल्स को भी मिसरिप्रेजेंट किया गया है, आपको इररेलेवेंट कोर्सेज दिए गए हैं या आपका प्रोफाइल यू नो प्राइवेट कॉलेजेस के लिए फेच किया गया है। सो इस तरीके के ब्लंडर्स डेली बेसिस पे बहुत सारे स्टूडेंट्स के साथ होते हैं। दिस इज़ द प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ स्टूडेंट कि आप एक स्किल्ड कंसल्टेंट से सर्विसेज लें ताकि आपको गवर्नमेंट कॉलेजेस के लिए रेलेवेंट प्रोग्राम्स की ऑप्शन दी जा सके। थोड़ा सा आपको भी एक्टिवली पार्टिसिपेट अपनी एप्लीकेशन में करना चाहिए, आपको थोड़ा सा प्रोसीजर के बारे में पूरी जानकारी लेनी चाहिए। सो ये चीज़ों पे अगर आप ध्यान अगर देते हैं तो रिफ्यूजल से अपने आप को प्रिवेंट कर सकते हैं। आप एक बार रिफ्यूज हैं या मल्टीपल रिफ्यूजल्स हैं, काइंडली कम टू अस, एक डीप असेसमेंट, एक यू नो स्किल्ड असेसमेंट, थोड़ी सी इम्प्रूवमेंट के साथ ही आपकी एप्लीकेशन जो है वो फाइल की जानी चाहिए। और अगर सही तरीके से दूसरी टाइम एप्लीकेशन अगर आपकी लगाई जाती है तो वीज़ा लेना बहुत ज़्यादा ईजी है। रादर मैं ये कहूँगी कि पिछले 1-1.5 महीने में जो वीज़ा का सक्सेस रेट है वो बहुत हायर साइड गया है। बहुत सारे स्टूडेंट्स जो पहले रिफ्यूज़ थे उनको सेकेंड अटैम्प्ट में या थर्ड फोर्थ अटैम्प्ट में वीज़ाज मिले हैं। सो बी पॉजिटिव क्योंकि हाई कमीशन वीज़ाज देने के लिए ओपन है, प्रोवाइडेड आपका प्रोफाइल भी जो है वो कॉम्पिटिटिव होना चाहिए। ब्लाइंडली सेकेंड और थर्ड टाइम एप्लीकेशन को सेम डॉक्यूमेंटेशन के साथ आप फाइल मत कीजिए। जो फैक्टर्स इम्प्रूव हो सकते हैं, जहाँ इम्प्रूवमेंट हो सकती है उसको इम्प्रूव करके अगर आप लगाते हैं सो वीज़ा डेफिनेटली ले सकते हैं। जी सो खन्ना दे विच भी तुसी मुलाकात करते हो जिदा किसी ने विजिट करना हो? हाँ जी डेफिनेटली कविता, वी हैव वन ऑफिस इन मोहाली, वन इन खन्ना GTV मार्केट में और ऑपरेशनल है ये ऑफिस। अगर आप मुझसे खन्ना में मिलना चाहते हैं ट्यूसडे वाले दिन, मंगलवार वाले दिन और फ्राइडे वाले दिन आप मुझे खन्ना ऑफिस में मिल सकते हैं। टुमारो ऑल्सो कल आने वाले ट्यूसडे भी आप मुझे खन्ना ऑफिस में मिल सकते हैं। सो दिस ऑफिस इज ओपन फॉर यू ऑल। जी सर सेम नंबर दे तुसी कॉल करनी है जी। सो बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच मैम फॉर बीइंग विद अस। एंड इस दे नाल जी हुण मैनू दिओ इजाजत, नेक्स्ट टाइम मुलाकात करते हो देश परदेश लाइव प्रोग्राम इसे तरह वेखदे रहा करो। धन्यवाद।